Correct. Actually, the networking is going to connect it for live session. Okay, so don't worry. Hello, students. Welcome again. This time we are going to learn working with binary files. Okay, we are going to learn about working with binary files. Before that, we have learned in the previous class, we have learned text files, working with text files. Okay, in text files, what we have learned? We have learned so many functions, so many things, how to create a file, text file, how to open that file, how to process that file, so many things we have learned. So let us revise that those things. First, we have learned that what are the different functions, what are the different functions for opening and closing the file. Okay, see. If we want to open a file, text file, then we have to write open function. We have to use open function. Open function हम लोगों को use करना होगा, ठीक है? और ये open function का जो syntax है, वो हम लोगों को मालूम है. Just we have to write the file handle, any file handle or file object का name लिखेंगे, equals to देंगे, open function देंगे, फिर उसका file का नाम देंगे हम within quotation mark. और फिर मोड देंगे. वेरियस मोड्स वी हैव लर्न्ड, सो मेनी वेरियस मोड्स. ओके, रीडिंग मोड, राइटिंग मोड, अपेंडिंग मोड, थ्री आर द बेसिक मोड्स. देन वी कैन ओपन बोथ रीडिंग एंड राइटिंग. ओके, राइटिंग एंड रीडिंग बोथ, एंड देन अपेंडिंग एंड रीडिंग बोथ. ओके, जस्ट प्लस वी हैव टू एड. सो टू क्रिएट अ टेक्स्ट फाइल वी हैव टू यूज दिस फंक्शन, ओपन फंक्शन टू ओपन अ फाइल. देन इफ यू वांट टू क्लोज द फाइल, सो क्लोज फंक्शन इज देयर. देयर इज नो ऑप्शन इज टू बी गिवन विद इन द ब्रैकेट. एंड देन व्हाइल प्रोसेसिंग, सपोज वी वांट टू रीड सम टेक्स्ट, देन वी हैव टू यूज रीड फंक्शन. व्हिच फंक्शन? रीड फंक्शन. देयर आर थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ फंक्शंस, रीड फंक्शंस. व्हाट आर दोस? सी हियर, we have learned in the previous class three different read functions. Okay, see here, first is the read function is this read only read function, and here within bracket we can give the value of n, number of bytes or number of characters. So if you want to read the entire file, then no need to give any number here, then it will read the entire file. And then next is readline function. Readline function. In readline function, we have to give. We can give the value of n. N means number of lines. Okay. If you want to read entire the single line at a time, then we don't need to give any value here. Okay. If we don't give any value within the bracket, then it will read only one line. And then third function we have learned that readline function. Readlines function. And it accepts nothing. ये कुछ भी accept नहीं करता है, इसमें कोई भी value नहीं देना नहीं पड़ता है, और पूरा entire file को read करता है, और वो जो read करता है वो file वो return करता है, किसमें? List के रूप में return करता है. ये दोनों function हमें string बना करके देता है. क्या देता है? String. Okay, read line और read function दोनों में string, but ये list में हमें देता है. ठीक है, ये हम लोग पढ़ चुके हैं already, और इसका syntax यहाँ देख चुके हैं. What are the different syntax? Okay. फिर उसके बाद हम लोग कुछ प्रैक्टिकल्स किए थे, फाइल को ओपन करे थे, और डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हम लोग फाइल को ओपन करने के बाद, रीड करने के बाद देखा गया था, और अलग अलग तरह का फंक्शंस कैसे यूज़ करना है, डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन कैसे यूज़ करना है. फिर राइटिंग के लिए हम लोग फंक्शन यूज़ किए थे. दो तरह का फंक्शन है. देयर आर ओनली टू टाइप्स ऑफ फंक्शंस फॉर राइटिंग डेटा ऑन ए टेक्स्ट फाइल. फर्स्ट इज राइट फंक्शन एंड सेकेंड वन इज राइट लाइन्स फंक्शन. राइट फंक्शन इट वॉट इट डज it write the contents, whatever the contents we give within bracket or using the string. Okay, within bracket we have to give some string. Okay, and then that message will be written on the file. For in which file? What the file handling of the
जिस फाइल का हम लोग फाइल हैंडल देंगे या फाइल ऑब्जेक्ट देंगे उसी फाइल में जाकर के राइट कर देगा वो, ठीक है। इसी तरह से राइट लाइंस फंक्शन है, अगर हम लोग कलेक्ट किए हैं किसी डाटा को या टेक्स्ट को या मैसेज को लिस्ट में कलेक्ट किए हैं तो हम लोग को राइट लाइंस फंक्शन यूज करना होगा और लिस्ट वहां पर देना होगा और फाइल ऑब्जेक्ट देना होगा तो उस फाइल में जाकर के वो डाटा को राइट कर देगा, ठीक है। अगर फाइल हमें क्रिएट करना है तो हमें दूसरे तरह का मोड ऑप्शन यूज करना होगा। See here, what is the what are the different functions? Name, input, enter name of student. So अगर हम लोगों को राइट करना है तो राइट फंक्शन यूज करेंगे और हम लोग एक एक करके डाटा को राइट करते चले जाएंगे तो इस तरह से हमारा डाटा राइट हो जाएगा। और फिर यहाँ पर हमारा नेम फंक्शन यूज करना है हम लोगों को, ठीक है। अपेंड नेम, अपेंड करके लिस्ट एक तैयार करना है इसमें राइट लाइंस फंक्शन में, और राइट फंक्शन में हम लोगों को डायरेक्टली राइट कर देना है। बट इन राइट लाइंस फंक्शन वी हैव टू क्रिएट ए लिस्ट, और राइट फंक्शन में हम लोगों को क्या करना है, एक स्ट्रिंग बना सकते हैं अगर ज़्यादा जरूरत है तो स्ट्रिंग बना सकते हैं, नहीं तो इसमें लिस्ट बनाता रहता है और लिस्ट को फिर हम लोगों को राइट करना रहता है राइट लाइंस फंक्शन से, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट ये हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके थे पिछले क्लास में। फिर अपेंड किए थे हम लोग डाटा डिफरेंट डिफरेंट तरह से, फिर उसके बाद हम लोग प्रैक्टिकल्स यूज़ किए थे और प्रोग्राम्स रन करके चेक किए थे कि किस तरह से प्रोग्राम्स बनता है। नाउ वी आर गोइंग सम इन डेप्थ अबाउट टेक्स्ट फाइल्स। टेक्स्ट फाइल्स में कुछ एक दो चीज़ छूटा हुआ है वो हम लोग आज पूरा करेंगे, फिर उसके बाद बाइनरी फाइल्स के बारे में पढ़ेंगे। सम यूजफुल फाइल रिलेटेड मॉड्यूल्स एंड फंक्शंस, ओके। सम यूजफुल फाइल रिलेटेड मॉड्यूल्स एंड फंक्शंस, व्हाट आर दिस? फर्स्ट वी आर गोइंग टू लर्न द फ्लश फंक्शन। दिस इज द फ्लश फंक्शन। व्हेन समथिंग इज रिटन ऑन टू ए फाइल यूजिंग एनी ऑफ द राइट फंक्शंस, एनी ऑफ द राइट फंक्शंस, व्हेन समथिंग इज रिटन ऑन टू ए फाइल यूजिंग एनी ऑफ द राइट फंक्शन, पाइथन होल्ड्स एवरीथिंग टू राइट इन अ फाइल इन अ बफर। एक बफर में, टेम्पररी मेमोरी में सबसे पहले वो डाटा को रखता है। एक्चुअली हम लोग पूरा प्रोग्राम बना दिए और फिर उसके बाद फाइल को हम लोग क्लोज भी कर दिए, फिर भी क्या होता है कि वो डाटा को कुछ देर के लिए मेमोरी में होल्ड करके रखता है और अपने टाइम का इंतज़ार करता है, और ऑपरेटिंग सिस्टम जब उसे परमिशन देता है तब वो सारे डेटा को मेमोरी से निकाल करके, जो टेम्पररी मेमोरी में, निकाल करके परमानेंट मेमोरी में जाकर सेव कर देता है, ठीक है। परमानेंट मेमोरी में जाकर सेव कर देता है तो ये होते होते टाइम लग जाता है। एंड इन बिटवीन समथिंग हैपेंस, सपोज यू स्विच्ड ऑफ द कंप्यूटर और यू सपोज लाइट्स गोज ऑन, वेंट ऑफ, अगर और लाइट ऑफ हो जाता है या कुछ और दूसरे तरह का कारण आ जाता है, देन व्हाट हैपेंस, दिस डेटा मे डिस्ट्रॉय एंड दिस डेटा मे नॉट बी सेव्ड ऑन द परमानेंट स्टोरेज। ऐसा हो सकता है। If there is a chance like this, then for that purpose we can use this flush function. Flush function, what is this for a flush function? It whatever is available in the temporary memory, those data will suddenly, will quickly, or will at the same time, at the moment, it will be saved on the permanent storage. Okay. So
While using the function, while making the program to write some data on a file, we can use this plus function in between, so that after writing some data, we can. We want to write some more data on that file. Then in between, we can use this plus function, so that whatever data we have processed and must be written on the permanent disk. Okay, for that this plus function is uses. Okay, so ये plus function जैसे use करेंगे तो temporary memory से permanent memory चला जाएगा. Okay, this function is if we अगर suppose ये function हम लोग use नहीं करते हैं तो कोई harm भी नहीं है, कोई दिक्कत भी नहीं है. बट इससे बेनिफिट ये होता है कि हमारा देन एंड देयर उसी समय जाके डाटा परमानेंट स्टोरेज में सेव हो जाता है. ठीक है, और अगर नहीं ये यूज करेंगे ये फंक्शन तो क्या होगा, फाइल क्लोज होगा, देन ऑपरेटिंग सिस्टम उसको परमिट करेगा, सारा क्यू से सारा जितने भी प्रोसेसेस होंगे सारा फिनिश हो जाएगा, देन उसके बाद जाकर फाइल क्लोज होगा. इट हैपेंस लाइक दैट. एंड दैट इज ऑटोमेटिकली, दैट हैपेंस ऑटोमेटिकली. बट यू हैव टू क्लोज द फाइल. अगर क्लोज करेंगे फाइल तभी जाकर वो डाटा सेव होता है, परमानेंटली सेव होता है. अगर क्लोज करने से पहले हम लोग सेव करना चाहते हैं देन वी कैन यूज दिस प्लस फंक्शन. दिस इज द बेनिफिट. सो वेरी सिंपल सिंटैक्स इज देयर, जस्ट यूज द फाइल ऑब्जेक्ट एंड देन गिव द प्लस फंक्शन. ओके, एग्जाम्पल प्रोग्राम. द प्लस फंक्शन एग्जाम्पल प्रोग्राम इज लाइक दैट. द प्लस फंक्शन, द प्लस फंक्शन फोर्सेस द राइटिंग ऑफ डेटा ऑन डिस्क इज स्टिल पेंडिंग इन आउटपुट बफर. द प्लस फंक्शन फोर्सेस द राइटिंग ऑफ डेटा ऑन टू डिस्क स्टिल पेंडिंग इन आउटपुट बफर. में कुछ ही बचा हुआ है तो वो जाके डायरेक्टली उसमें सेव हो जाता है. ठीक है, ये चीज है. See how these programs work. In program, how can we use this function? इस function को कैसे use करेंगे? See here. First, you have to open the file using the open function, out.log w plus, and then you have to give the write function, write function, and then you retain the something file in the file. And these two lines you have written on the file. But before closing the file, it will be stored in the temporary RAM memory. It will be available in the temporary RAM memory. Now we have used this plus function here. This plus function, what it does, it will take the data which is available in the temporary memory and it saves or pushes those data on the permanent storage, that is the computer hard disk and a file. In whichever file we have created, in that file it will be saved, okay, permanently. And then again we have taken some more data, and then we have written those data on files again, and then we have before closing the file we have used the same function, plus function, so that the data which is available in the buffer must be saved in the file, and then finally we have closed the file. Then this process, if we are using this process, what will happen when the file is closed, all data will be available at the same time. Okay, whenever your program ends, the file will also be created successfully. Okay, this is the way to use the plus function. So understood, plus function हम लोग किसके use करते हैं, ताकि हमारा data जैसे ही file close हो then and there वो available हो जाए हमारा file के अंदर. बाकी और कैसे होता है, अगर plus function use नहीं करते हैं तो कैसे होता है, वो temporary memory में रहता है. Even we use close function में use करके फिर भी temporary memory में रहेगा, और operating system के सारे process धीरे धीरे जब queue में जो रहेगा उस हिसाब से जाके close करेगा और permanently data store में रखेगा. ठीक है, तो ये प्लस फंक्शन देन एंड देयर तुरंत जाकर फाइल को सेव कर देता है, प्रायोरिटी मिलता है इसमें. नाउ सम अदर थिंग इज देयर, स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट एंड एरर स्ट्रीम्स. व्हाट इज दिस स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट एंड एरर स्ट्रीम? तो ये हमारा है इनपुट आउटपुट एंड एरर स्ट्रीम. ये क्या चीज है, देखोगे, मेक मोस्ट प्रोग्राम्स मेक आउटपुट टू स्टैंडर्ड आउटपुट. हमारा जो स्टैंडर्ड इनपुट है वो क्या चीज है, कीबोर्ड है. स्टैंडर्ड इनपुट इज कीबोर्ड. ओके, एंड
स्टैंडर्ड आउटपुट जो हमारा वो क्या है, मोनिटर है, ठीक है। और स्टैंडर्ड एरर आउटपुट, एरर जो डिवाइस होता है स्टैंडर्ड एरर डिवाइस, वो भी हमारा मोनिटर होता है, ठीक है। स्टैंडर्ड आउटपुट डिवाइस को हम चेंज कर सकते हैं, ये चेंज हो सकता है, कभी ये प्रिंटर भी हो सकता है, मोनिटर या आउटपुट हम चाहते हैं तो प्रिंटर पर भी भेज सकते हैं। दिस स्टैंडर्ड आउटपुट जो है वो बदल सकता है, मोनिटर से प्रिंटर भी बन सकता है। बट इन एरर मैसेजेस, एरर स्टैंडर्ड एरर मैसेज जो है वो हमेशा सिंगल एक ही मोनिटर ही रहेगा, हमेशा एरर मैसेज जो है मोनिटर पर ही आता है। सो समटाइम्स ए प्रोग्राम इज टू बी रिटेन लाइक दैट, कि वो जो स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट डिवाइसेस जो सेट किया गया है सिस्टम के साथ, उसी में जा करके वो डाटा डिस्प्ले करे। तो फॉर दैट पर्पस वी यूज स्पेशल टाइप ऑफ मॉड्यूल दैट इज नोन एज सिस मॉड्यूल। वी हैव टू इंपोर्ट सिस, दिस इज सिस्टम लेवल मॉड्यूल, ओके। सो हियर यू कैन सी दैट स्टैंडर्ड आउटपुट इनपुट इज स्टैंडर्ड इनपुट, एरर मैसेज गोज स्टैंडर्ड एरर मैसेज डिवाइसेस, द आउटपुट इज मॉनिटर and standard input is keyboard, okay. Sometimes standard output may be printer. So see here, a equals to sys dot standard in dot read line, ये function हम लोग यहाँ पर दिया गया है। तो इसमें क्या हो रहा है कि ये इस तरह से लिखना रहता है, read line function, read line function we know, ये क्या करता है, एक line read करेगा, but कहाँ से, स्टैंडर्ड इनपुट दिया हुआ है यहाँ पर स्टैंडर्ड। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, जो फाइल रिलेटेड फंक्शन है वो फाइल रिलेटेड फंक्शन का यूज फाइल के लिए नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम लोग स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट के लिए कर रहे हैं। तो ये कमांड जब रन करेगा तो कीबोर्ड से इनपुट मांगेगा हमें, वेट करेगा, कुछ टाइप करेंगे हम तब वो इनपुट लेगा। उसी तरह से राइट फंक्शन यहाँ पर जो फाइल से रिलेटेड यूज होता था फाइल में राइट करने के लिए, वो मॉनिटर पर राइट करने के लिए यूज होगा, और यहाँ पर हमें क्या होगा, आउटपुट जो है मॉनिटर पर डिस्प्ले करेगा, ठीक है। सेम उसी तरह रीड फंक्शन कीबोर्ड से रीड करेगा, राइट फंक्शन राइट मॉनिटर पर डिस्प्ले करेगा, रीड राइट, इस तरह से हमारा हो रहा है। और जो स्टैंडर्ड एरर मैसेज है वो हमेशा हमारा क्या है, आउटपुट मॉनिटर पर भी दिखाएगा। तो ये डिपेंड करता है कि हम किस तरह का प्रोग्राम बना रहे हैं, उसके अकॉर्डिंगली ये हमारा प्रोग्राम काम कर सकता है, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट कमांड्स को हम डिफरेंट पर्पस के यूज करते हैं। नेक्स्ट वी आर गोइंग टू लर्न एब्सोल्यूट एंड रिलेटिव पाथ्स। ये क्या चीज है, यू हैव सीन इन द प्रीवियस प्रोग्राम दैट वी हैव यूज्ड ओपन फंक्शन। ओपन फंक्शन हम लोग यूज किए थे ताकि हम फाइल को, जो डिस्क में फाइल है वो हम डिफरेंट डिफरेंट मोड्स में ओपन कर सके। अगर फाइल क्रिएट करना है तो राइट मोड में ओपन करेंगे, अगर फाइल हमें रीड करना है तो रीड मोड में, आर मोड में ओपन करेंगे, दोनों पर्पस के लिए यूज करना है तो आर प्लस लगाएंगे हम, ठीक है। मगर उसके पहले जो फाइल का जो नाम देते हैं हम लोग, ठीक है, ओपन फंक्शन में फाइल का जो नाम देते हैं वो हम लोग एक एड्रेस भी दे सकते हैं, अगर कोई फाइल हमारा किसी दूसरे लोकेशन पे रखा हुआ है, किसी दूसरे लोकेशन पे फाइल रखा हुआ है तो उस लोकेशन को ध्यान में रख करके हम लोग दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो फाइल नेम देते हैं हम लोग, ये फाइल नेम, तो वो फाइल नेम हम लोग कोई भी एड्रेस, उसके साथ लोकेशन भी दे सकते हैं। क्या दे सकते हैं, लोकेशन, कि कौन सा लोकेशन पर फाइल है हमारा, प्लस फाइल नेम, लोकेशन प्लस फाइल नेम, ठीक है। सपोज हमारा फाइल अगर सी ड्राइव में कहाँ पे है, एक माई फोल्डर नाम करके बना हुआ है हमारा फोल्डर, और उसमें हमारा फाइल रखा हुआ है abc.txt, ठीक है। तो क्या है, ये जो पाथ है, ये एड्रेस है उसका, फाइल का एड्रेस है, ये इस फोल्डर में रखा हुआ है, तो ये फोल्डर हमारा क्या कहलाता है, एड्रेस कहलाता है। अब हम लोग जो जब IDLE ओपन करते हैं, पाइथन का जो एडिटर है वो ओपन करते हैं, प्रोग्राम है वो ओपन करते हैं, तो अपने आप भी एक फोल्डर वो ले लेता है कि हम जो फाइल सेव करेंगे वो उस जगह पर जाकर सेव होगा, ठीक है। तो वैसा जगह उसको हम लोग करेंट वर्किंग डायरेक्टरी बोलते हैं, क्या कौन सा बोलते हैं, करेंट वर्किंग डायरेक्टरी। सो यहाँ पर क्या होता है, हम लोग एब्सोल्यूट पाथ में क्या होता है, द एब्सोल्यूट पाथ इज द फुल पाथ नेम टू सम प्लेस ऑन द कंप्यूटर, कि कंप्लीट एड्रेस विद द ड्राइव नेम, विद द फोल्डर नेम, विद डिफरेंट बैक स्लैशेस,
ये सब सब लगा करके जो हमारा फाइल का जो कंप्लीट एड्रेस के साथ जो नाम बनता है दैट इज नोन एज द एब्सोल्यूट पाथ, उसी को हम लोग एब्सोल्यूट पाथ बोलते हैं. फॉर एग्जांपल यू कैन सी हियर, सपोज वी हैव क्रिएटेड अ फाइल staff.txt, ओके, एंड दिस फाइल इज अवेलेबल एट दिस लोकेशन, सी ड्राइव, ओके, यूजर्स, देन फोल्डर नेम फयाज एंड डॉक्यूमेंट्स, ओके, इन दैट प्लेस दिस फाइल एग्जिस्ट, ओके, देन दिस फाइल्स एब्सोल्यूट पाथ इज लाइक दिस. ये हमारा क्या हो गया, एब्सोल्यूट पाथ हो गया, दिस इज द एब्सोल्यूट पाथ. बट रिलेटिव पाथ जो होता है वो क्या होता है, इट मेजर्स फ्रॉम द करेंट वर्किंग डायरेक्टरी. ये एड्रेस कहां से लेता है, करेंट वर्किंग डायरेक्टरी से एड्रेस लेता है, ठीक है. जैसे एग्जाम्पल के रूप में यहाँ पर ले सकते हो कि अगर हम लोग किसी शहर में, किसी गांव में हम लोग रह रहे हैं, ठीक है, तो गांव के पर्टिकुलर ब्लॉक में हम लोग रह रहे हैं, तो अगर वो सिर्फ वही ब्लॉक का, वही ब्लॉक का, अगर सपोज उस गांव के कोई लोग पूछे एड्रेस आपका क्या है, तो उस गांव के सिर्फ ब्लॉक को ही बताएंगे आप, उस गांव के इस पर्टिकुलर ब्लॉक में है, तो कहाँ से मेजर कर रहे हैं आप अपना एड्रेस, वो उस गांव से एड्रेस कर रहे हैं, उस में एड्रेस मेजर कर रहे हैं, ठीक है. और फिर उसके बाद जब हमारा ये होगा, क्या नाम है, जब कहीं बाहर गए हैं, जैसे मान लीजिए कोई अगर मेट्रो सिटीज में गए हुए हैं, वहाँ पर एड्रेस पूछ रहा है, तो पूरा कंप्लीट एड्रेस आप बताएंगे, तो दैट इज एब्सोल्यूट पाथ के रिलेशन उस समझ सकते हैं आप उससे, ठीक है. कंप्लीट एड्रेस बता रहे हैं तो दैट इज एब्सोल्यूट एड्रेस, एब्सोल्यूट पाथ. और अगर हम लोग उसके रिलेटिव, अगर हम लोग पर्टिकुलर लोकेशन से ही या गांव के अंदर से ही हम लोकेशन बता रहे हैं तो दैट इज रिलेटिव पाथ. सेम उसी तरह से यहाँ पे भी हमारा है, एक करेंट वर्किंग डायरेक्टरी होता है और एक होता है रिलेटिव पाथ, रिलेटिव वर्क पाथ होता है हमारा, और एक करेंट वर्किंग डायरेक्टरी होता है. तो ये दिस इज नोन एज द पाथ, उसको हम लोग डिफरेंट डिफरेंट पाथ बोलते हैं, डॉक्यूमेंट्स डॉट स्टाफ डॉट टीएक्सटी और यूजर्स और इस तरह. सपोज यहाँ पे बताया हुआ, जैसे इफ करेंट वर्किंग डायरेक्टरी इज सी कॉलन बैकस्लैश यूजर्स फयाज, देन व्हाट इज दिस रिलेटिव पाथ, रिलेटिव पाथ क्या होगा स्टाफ डॉट टीएक्सटी का, हमारा डॉक्यूमेंट्स बैकस्लैश स्टाफ डॉट टीएक्सटी होगा, ये होगा हमारा डिफरेंट पाथ. नोट, अब करेंट वर्किंग डायरेक्टरी और रिलेटिव पाथ दोनों को अगर मिला देंगे देन वी विल ऑब्टेन द एब्सोल्यूट पाथ, तभी हम लोग एब्सोल्यूट पाथ ऑब्टेन करेंगे, ये हमारा होता है, ठीक है, एब्सोल्यूट पाथ और रिलेटिव पाथ, ठीक है. अब यहाँ पे हम लोग उसको यूज करेंगे, सपोज चेकिंग फाइल एग्जिस्टिंग, एग्जाम्पल ग्रुप में इफ यू वॉन्ट टू चेक इफ ए फाइल इज एग्जिस्ट और नॉट, देन वॉट वी हैव टू डू, इफ यू राइट सम स्क्रिप्ट वाइल चेकिंग इफ ए फाइल एग्जिस्ट, अगर फाइल हमारा एग्जिस्ट कर रहा है उसके स्क्रिप्ट को चेक करना है, देन वॉट वी हैव टू डू, इम्पोर्ट OS, OS को इम्पोर्ट करेंगे हम, ऑपरेटिंग सिस्टम को इम्पोर्ट करेंगे, एक OS हमारा मॉड्यूल है, उसमें एक हमारे पास फंक्शन है CHDIR, वो हेल्प करता है हमें डायरेक्ट्री को, करेंट वर्किंग डायरेक्ट्री को चेंज करने का, ठीक है. तो सपोज वी हैव चेंज द करेंट वर्किंग डायरेक्टरी टू दिस यूजर्स फयाज एंड डॉक्यूमेंट्स, यहाँ हम लोग चेंज कर दिए, देन वॉट वी हैव डन, इफ यू वॉन्ट टू चेक इफ स्टाफ डॉट टी एक्स टी फाइल इज अवेलेबल और नॉट, देन वी कैन गिव, देयर इज अ फंक्शन पाथ डॉट एग्जिस्ट, वी कैन यूज विद द OS मॉड्यूल, ओके, एंड देन वी हैव गिवन द फाइल नेम हियर टू चेक इफ दिस फाइल इज अवेलेबल इन दिस पर्टिकुलर डायरेक्टरी और नॉट, then it will give you answer true or false like this. If it exists the file, it will give the output true, and if the file does not exist, it will give you the it will display you false, okay. So it will check you that this staff.txt file is available or not. So this is that staff.txt file, it will check, okay. Then this one. Now, here we are using current working directory. What relative path we are using here? We are using relative path. We are not giving any address if when we are checking the existence of a file using the path. Path name के साथ अगर existing check कर रहे हैं हम लोग, file का name दे रहे हैं, तो वो file का name हमें existing check करने के लिए कोई भी दूसरा और address देने की जरूरत नहीं है. सिर्फ file का नाम देंगे, वो current working directory में check करेगा. Suppose
if we have not changed to the current working directory or this directory, then we can give the absolute path like this. Okay, so both we have done here same work in two lines or three lines. We can do the same work in one line also. Ek hi line mein hum de sakte hain c colon users fayaz documents staff.txt. So we here we have to give the complete address. Complete address hum log ko dena hai yahan par. Ye complete address staff.txt diya gaya. Or then it exists, this file exists, it gives you the return true value. So here we have used relative path system and here we have used absolute path system. In relative path system, we need not to give the complete path name, okay, because the current working directory itself gives you the complete address. But in case of absolute path, you have to give the complete address including the drive name, the folder and something like this, okay. So this is the difference between the, and where we use these things, absolute and relative path system, while opening the file, while opening a file in different modes, okay, that time we can give this address. Now there is another more thing, global variable file. There is a variable name file, double underscore we have to give, two times underscore, okay, then we have to write file and again two times underscore. This is a global variable, okay. It gives you the complete address where the it gives you the current relative path of a current working file. Hamara jo python program hai kahan par open hua hai, kis directory mein hamara file save ho raha hai, wo hame details bata deta hai agar hum log file ka denge. Is just using, it is very simple. How can you use? Just import the OS module and while using the print statement you can give os.file like this. तो इस तरह से फाइल हम लोग लिखेंगे तो वो करेंट वर्किंग डायरेक्टरी का फाइल का हमें पाथ दे देगा. ठीक है. Now text file we have completed. We have already given you these assignments and you have also done, some of you have done these assignments. Very good. Now we are going to the today's topic, that is working on binary files. So we are giving, this is the today's topic, that is working on binary files. So we are not going to take much time. We already know what is a binary file. Binary file stores data in the same manner the data we stored in RAM memory, in memory, okay, temporary memory, and it takes less memory. And also conversion is not needed. While reading or while writing data on a binary file, there is no need of data conversion. Conversion की जरूरत नहीं है वहाँ पर. ठीक है. तो उसी को हम लोग इसलिए binary file. And this what it makes binary file faster and easier to use. Okay. तो maximum programmer जो है binary file को ही कंसिडर करता है. एंड इट इज ऑल्सो सिक्योर. वन ऑफ वन मोर थिंग इज दैट इट इज सिक्योर बिकॉज इट टेक्स सम फॉर्मेट. फॉर्मेट एक लेता है, उसी फॉर्मेट में डेटा सेव करता है. एंड द फॉर्मेट इज नोन बाय ओनली द प्रोग्रामर, ओके, किस फॉर्मेट में डाटा स्टोर किया जा रहा है. सो ऑल द फाइल्स विच वी यूज इन आवर कंप्यूटर सिस्टम, maximum files are of binary files. You can say example, see example, document files, all the PDF files, doc files, XLS files are binary files. Image files, PNG, JPG, GIF, BMP, all are binary. Video files, audio files, database files, archive files, executable files, executables are pure binary files. They are pure computer files. And this working with binary files are much easier, okay, and faster also. Now if we want to use binary files using Python programming, then we have to import pickle module. This is the most important module if we want to work on binary files. So pickle module is there. What is this? This pickle module contains all the functions, modules, commands to work with binary files. So first and foremost task to import this pickle module if we want to work with binary files. So see, sometimes we need to write
and read non-simple objects like list, dictionary, file, okay, to a file. So this list, dictionary, tuple, okay, and similar things, strings. So these things, these are non-simple objects. Okay, these are non-simple objects. These are complex objects. So if we want to write these complex or read complex data in a file, so then what we have to do? We have to store these objects as some byte stream. And this help us, binary file help us to do like that. So objects have a specific structure which must be maintained while storing or accessing them. Agar store karna hai, access karna hai, to hame specific structure may maintain karna hoga. For this purpose, Python provides a special module named Pickle. Isiliye special module ek hota hai, Pickle module. The Pickle module implements a fundamental बट पावरफुल एल्गोरिदम, एक एल्गोरिदम मेंटेन करता है जो हमारा ऑब्जेक्ट है, डेटा ऑब्जेक्ट जो हम लोग डाटा मेमोरी में रखते हैं, जैसे लिस्ट हो गया, ठीक है, डिक्शनरी हो गया, फिर उसके बाद इसी तरह से टपल है, तो दीज आर कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट। यह ऑब्जेक्ट को जो कंप्यूटर के मेमोरी में रखना आसान है, बट इसी को फिर फाइल के अंदर सेव करना, कहाँ, फाइल के अंदर सेव करना, तो उसके लिए Pickle मॉड्यूल में एक टेक्निक होता है, एक फंडामेंटल एक एल्गोरिदम होता है, उस एल्गोरिदम के अकॉर्डिंगली क्या किया जाता है, एक सीरियलाइजिंग किया जाता है एंड डीसीरियलाइजिंग। जब राइटिंग करना है, हमें डाटा को राइट करना है फाइल के अंदर, तो उसको सीरियलाइज किया जाता है, और जब हम लोग रीड करते हैं तो फिर डीसीरियलाइज किया जाता है, ताकि हम डेटा को एग्जैक्टली रीड कर सकें, राइट कर सकें, उस पर वर्क कर सकें। पायथन ऑब्जेक्ट स्ट्रक्चर पिकलिंग, इसका दूसरा नाम सीरियलाइजिंग और डीसीरियलाइजिंग का दूसरा नाम है पिकलिंग। पिकलिंग इज द प्रोसेस वेयर बाय ए पायथन ऑब्जेक्ट हायरार्की इज कन्वर्टेड इनटू ए बाइट स्ट्रीम। बाइट स्ट्रीम में कन्वर्ट करने के ही को ही प्रोसेस को ही हम लोग पिकलिंग कहते हैं। एंड देन अनपिकलिंग, एक वर्ड है अनपिकलिंग, इसको सीरियलाइजिंग भी बोला जाता है पिकलिंग को। और अनपिकलिंग इज द इनवर्स ऑपरेशन, जस्ट इनवर्स ऑपरेशन, वेयर बाय ए बाइट स्ट्रीम is converted bug into object hierarchy, object hierarchy में फिर convert किया जाता है, यानी data को file से read करके फिर object hierarchy में रखा, that is in unpickling, इसको deserializing भी कहा जाता है। So understood? Serializing, serializing and deserializing. तो serializing हमारा हो जाता है, इसको पिकलिंग बोलते हैं, PICKLING पिकलिंग, और ये हो जाता है अनपिकलिंग, ठीक है, पिकलिंग और अनपिकलिंग, दिस इज द वे। मेथड्स ऑफ पिकल मॉड्यूल, पिकल मॉड्यूल का आप मेथड्स देखो क्या है, मेथड्स ऑफ पिकल मॉड्यूल। इन ऑर्डर टू वर्क विद पिकल मॉड्यूल, फर्स्ट वी शुड इंपोर्ट इट एज इम्पोर्ट पिकल, ये लिखना रहता है, और कौन सा मेथड क्या काम में आएगा वो देखना है। पिकल मॉड्यूल हैज टू इम्पोर्टेंट मेथड्स, डंप एंड लोड मेथड, डंप मेथड एंड लोड मेथड। डंप मेथड इज यूज टू राइट डेटा ऑन टू ए फाइल, ऑन टू ए बाइनरी फाइल, एंड लोड फंक्शन इज यूज टू रीड डेटा फ्रॉम बाइनरी फाइल। ओके, अंडरस्टूड? So these two functions are most important function while working with binary files, and to use these functions we have to import this Pickle module, because these two functions are defined in Pickle module only. Okay, these methods are used to write and read binary files respectively. So how to use dump method? Dump method, it is also known as pickling. Pickling means serializing. First we prepare data, complex data like a list, dictionary, tuple, a string, this thing, and using pickling method, pickling technique, we will write those data onto the file. Okay, so dump. Dump method of pickle module is used to writing objects on binary file, open in write mode. First we have to open the file in write mode, and then using this syntax we can write the data. We have to write pickle dot dump and then data object and then file object. Two types of object we have to give. For example, pickle.dump, we have given list1 and file1. Okay?
Okay, list one. What is this? List one is a data. Okay, where data is stored to write on the file, and file one is the file handle where the file object. Where the list one is to be retained in the file, and we have obtained this file one from append function. Okay, and list we have to create. List हम लोगों को बनाना होगा और file one object जो है हमारा जो file handle है वो हमें append function से मिल जाता है. You can see the example here, program example, complete program. We open import pickle, then we have opened the file student dot dat. In WB, W means the write mode binary file. Okay, B is to be attached. It is must. Okay, it is necessary to write B also with the file mode, so that this file will become binary file. And here we have prepared a list. Okay, 101 Sumit and one record we have kept here in a list, and then file one we have obtained from the open function. Okay, then we have to write this data in the file. So pickle.dump function we have used, and list one we have given, then file object we have given. Okay, and then finally we have closed the file. Using this we can write the file. Okay, data we have written, and when you open the file in Notepad or some editor, you are not able to understand the language, in which language it is stored here. So the data is also hidden there, and data is secured there. So understood? And you cannot read these files in Notepad or some editor. You have to write program to read the file. You have to again write a new program to read these data, because you have written the data in this format, in a list format. This is a complex structure. Okay, complex structure. Now reading data, that is known as unpickling. So using dump function we have written the data, and using load function we can read the data from the file. This load function is also available in the pickle module, and the syntax is like this. We have to give data object here, then equals to sign, then pickle dot dot, then file object. Okay, for example we have to give here list one equals to pickle dot load file one. File object we have to give here, and list one we have to give here. Okay, then when this statement will run, okay, this file will be opened, and it will this file will be read, and all the data will be stored in the list one. Now before using this unpickling or load function of the pickle module, we must know that before we move to write program, it is to be noticed that pickle.load function would raise end of file error. End of file error may be raised because suppose we are opening a file and we are going to read some data. Suppose data is not there, or the file comes to the end of the file, then again we are going to read the data, then sometimes may happen that it will give you error. So this error will be raised, and the program will be terminated abruptly means accidentally. The program will be terminated and some errors will be shown. So we have to take caution here. Kuch caution hame lena hoga. कुछ यहाँ पर हमें सिस्टम यूज़ करना होगा, कुछ तरीका यूज करना होगा ताकि ये एरर को हम अवॉइड कर सकें. सो हाउ टू अवॉइड दिस एरर, दिस पिकल लोड फंक्शन हम लोगों को कहाँ लगाना होगा, ट्राई और एक्सेप्ट स्टेटमेंट में लगाना होगा. ये ट्राई और एक्सेप्ट स्टेटमेंट में क्या होता है कि अगर कोई एरर रेज होता है तो एरर उस एरर को कैप्चर करता है और प्रोग्राम को रोबस्ट बनाता है और प्रोग्राम को एंड होने से, टर्मिनेट होने से रोक देता है. ठीक है, और एक्सेप्शन में जो कमांड देते हैं वो कमांड रन कर जाता है. ठीक है, प्रॉपरली क्लोज हम कर सकते हैं वहां पर फाइल, और मैसेज भी डिस्प्ले कर सकते हैं कि फाइल हैज बीन क्लोज्ड लाइक दिस. सी हियर एग्जांपल अनपिकल रीडिंग ऑब्जेक्ट्स. ओके, इंपोर्ट पिकल, देन फाइल वी हैव ओपन. दीज आर द सेम थिंग, देयर इज नो एनी न्यू थिंग्स, एंड देन वी हैव यूज्ड द लोड फंक्शन. ओके, and file object we have given here, list one is going to be prepared, so it will read data in the list one. But this command is written in try and except, and in exception we have given end of file error. If any error is occurred, it means the file is not having any data, or file comes to an end position, end of the file, then finally we have
used a command to close the file, properly close the file, and program won't be terminated abruptly and program will be closed as it is desired. जैसा प्रोग्राम लिखा जाएगा उस हिसाब से वो क्लोज होगा और एब्रप्टली क्लोज प्रोग्राम नहीं होगा और प्रोग्राम बिकम रोबस्ट बन जाएगा. नाउ आफ्टर क्लोजिंग वी कैन डिस्प्ले द फाइल्स, डाटा को भी डिस्प्ले कर सकते हैं हम लोग. तो ये प्रोग्राम जब रन करेंगे तो आउटपुट हमें ऐसा मिलेगा क्योंकि उसके अंदर एक ही रिकॉर्ड हम लोग सेव किए गए. सो अंडरस्टूड, ट्राई एंड एक्सेप्ट में देना है हमें जो भी लोड फंक्शन होगा. नौ मेजर ऑपरेशंस परफॉर्म बाइनरी, कुछ हम लोग और ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे बाइनरी फाइल में. सी हियर व्हाट आर दोज मेजर ऑपरेशंस ऑन बाइनरी फाइल्स. इंसर्टिंग एंड अपेंडिंग रिकॉर्ड इन ए फाइल, वी कैन इंसर्ट सम डेटा एंड अपेंड सम रिकॉर्ड. रिकॉर्ड्स रीड, रिकॉर्ड रीड करेंगे हम लोग, सर्च करेंगे, अपडेट करेंगे, ये सब अलग अलग तरह के ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे. फर्स्ट we are going to insert or append record in a binary file. So binary file में हम लोग record को append करना चाह रहे हैं, उसके लिए पूरा program है. ये number of records, जितने records चाहिए उतने records हम append कर सकते हैं. import pickle record बनाया गया, यहाँ पर हमारा एक function दिया गया है true, while true. इसमें हम लोग तीन option अलग अलग में input ले रहे हैं, roll name, marks, और उसको हम लोग एक list में तैयार कर रहे हैं data, और उस लिस्ट को हम लोग रिकॉर्ड में रख रहे हैं, इस रिकॉर्ड में रख रहे हैं. और ये वन बाय वन ये चॉइस भी पूछ रहा है, और रिकॉर्ड है तो ये यस, अगर रिकॉर्ड है तो ये रिपीट होगा. और ये जितनी भी रिकॉर्ड चाहेंगे उतने हम उसको स्टोर कर सकते हैं जब तक हमारा विश है. और फाइनली हम लोग यहाँ पर फाइल को ओपन कर रहे हैं और उस फाइल के सारे रिकॉर्ड्स को डंप कर रहे हैं, मतलब रख रहे हैं, सेव कर रहे हैं, और मैसेज दिखा रहे हैं रिकॉर्ड्स एडेड और क्लोज. यहाँ पर हमारा आउटपुट ऐसा आएगा जब फाइल को ओपन करेंगे नोटपैड में, तो ये इसको रीड करने के लिए भी हमें स्पेशल प्रोग्राम लिखना होगा. यहाँ पर रीडिंग करने के लिए प्रोग्राम बनाया गया है बाइनरी फाइल को, और वो प्रोग्राम हमारा किस तरह से है ये देखोगे. फुल सिंपल है, पिकल को हम लोग ऑपोर्ट करेंगे, फाइल को ऑन रीड मोड में ओपन करेंगे रीड बाइनरी फाइल में, और सारे डेटा को लोड कर लेंगे हम स्टूडेंट रिकॉर्ड में. ये सारा रिकॉर्ड आ जाएगा हमारा, और सारे कंटेंट्स को वन बाय वन हम लोग फोर लूप यूज करके दिखा देंगे. या आउटपुट यहाँ पर से हम लोग ये रोल नंबर, नेम और मार्क्स को एक्सट्रैक्ट किए, अलग अलग किए, और उसको हम लोग प्रिंट कर दे रहे हैं. और ये लूप चलेगा, तो जब तक लूप चलेगा सारे रिकॉर्ड्स को डिस्प्ले कर देगा. फाइनली हम लोग क्लोज किए, ये आउटपुट हमारा प्रोग्राम का आएगा. तो टिल देन अभी हम लोग यहीं तक रखते हैं आज का क्लास. तो आज हम लोग क्या पढ़े, बाइनरी फाइल्स के बारे में पढ़े, हाउ टू ओपन ए फाइल. सबसे पहले पिकल मॉड्यूल के बारे में पढ़े. पिकल मॉड्यूल में दो चीज़ें, सीरियलाइजिंग एंड डीसीरियलाइजिंग, उसी को हम लोग पिकलिंग और अनपिकलिंग बोलते हैं. जब हम लोग डेटा को सेव करते हैं, डाटा को हम लोग स्टोर करना चाहते हैं, तो दैट टाइम वी यूज पिकलिंग. ओके, एंड व्हेन वी रीड डेटा दैट टाइम वी यूज अनपिकलिंग. ओके, डीसीरियलाइजिंग. सो पिकलिंग के लिए हम लोग डंप फंक्शन यूज करते हैं, और अनपिकलिंग के लिए लोड फंक्शन यूज करते हैं. ये दोनों फंक्शन हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और इस दोनों से हम लोग डाटा को रीड कर सकते हैं और राइट कर सकते हैं, अपेंड भी कर सकते हैं. थैंक यू.